एक बिल्ली थी जो कभी म्याऊं नहीं करती थी। सब जानवर उसका मजाक उड़ाते थे। वो चुपचाप कोने में बैठकर रोती रहती थी। एक दिन उसे एक घायल चिड़िया मिली। बिल्ली ने उसे प्यार से सहारा दिया। चिड़िया खुश होकर चहचहाई। उसी वक्त बिल्ली के मुंह से पहली बार म्याऊं निकला। सब जानवर चौंक गए। अब बिल्ली सबसे बात करती, म्याऊं म्याऊं करती और सबकी दोस्त बन गई। लेकिन एक दिन बिल्ली पेड़ पर चढ़ी और नीचे गिर गई। सब बच्चे रोने लगे। और फिर अगर आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिल्ली फिर से चुप हो जाएगी।